विक्रम जी, आपका कॉल का घंटी बहुत देर से बज रहा है विक्रम जी। प्लीज़ विक्रम जी अपना कॉल उठा लीजिए, कॉल कट जाएगा विक्रम जी। प्लीज़, आपको दीदी बहुत देर से कॉल कर रही है विक्रम जी। प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकाल के कॉल उठा लीजिए, आपको दीदी को आपसे अर्जेंट बात करना होगा विक्रम जी। प्लीज़ कब द कॉल विक्रम जी, अपना कॉल थोड़ा सा समय निकाल के कॉल उठा लीजिए विक्रम जी। प्लीज़ कॉल कट जाएगा, आपको दीदी को आपसे अर्जेंट बात करना विक्रम जी। प्लीज़ विक्रम जी।